अरे भाई दंड पकड़ के तराजू की तरह उठाऊंगा ना तो ये बकचोदी नहीं करेगा, तू समझे? दिमाग खराब हो जाएगा। मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा। मैं इनकी अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं। अपनी बात क्या लाजू में। बाप रे रुक, पकड़ मार दो, पकड़ पकड़ ले बहन के लौड़े की। रुक तेरी बहन ले बात।